39, single mother, छाती पे 2 तिल। वासु, seriously? What? ये डेटिंग ऐप का प्रोफाइल है वासु, एफआईआर रिपोर्ट थोड़ी है। हाँ तो I'm not lying ना, it is there और कोई तो ढूंढने निकलेगा। Just dump all this honesty का baggage and let your brother make your profile. No chance. तू छोड़ दे, मैं देख लूंगी। Oh shit, calendar email. Video call at 10 PM at Mar Baba. यार ये माँ है एक स्कूल की प्रिंसिपल। यार ये दोनों आई डोंट नो अपने क्रूज पे क्या पोस्ट रिटायरमेंट प्लान बना रहे हैं। सिर्फ बेंगलुरु शिफ्ट ना हो जाए। वासु, सुबह सुबह ऐसी अशुभ बातें ना किया कर। Shut up. दिखते हैं 10 बजे हाल। अच्छा अकू, गायत्री को मेरे और ध्रुव के बारे में कुछ मत बताना, ओके? आई एम जस्ट नॉट रेडी येट। Don't worry, sis. I got you. I got you. तू बैठ जा। इस औरत को गौर से देखिए, मॉडर्न भारतीय नारी, पति का घर छोड़ा, माँ बाप को कोई खबर नहीं है, सेक्स की खोज में निकली है। Shut up. Bio. A mature woman who knows exactly what she wants, and that is fun with a capital F. Dude, I sound like a freaking cougar. Shit! Pradeep Bhaiya. He's in Bangalore. He wants to meet tonight. यार अकू, प्रदीप भैया इज नॉट माई सीन यार। और वैसे भी आज ऑफिस में सात्विक के साथ कोई वर्कशॉप है। इट्स गोना गो लेट। आई डोंट नो व्हाट टाइम आई एम गोना गेट डन। तो तू देख ले। हाँ, तू छोड़ना। वैसे भी मुझे भी ऑफिस जाना है। आज की वाइब्स just fucked up. Don't forget tonight at 10 PM. Yeah. He's that cousin. तो मैं इस बॉल में से एक नाम निकालने वाला हूँ, जिसका नाम निकलेगा उसके बारे में मैं एक सच बोलने वाला हूँ, और ये मेरा वर्जन है ट्रूथ एंड डेयर का। भगवान कैसा कैसा वो बॉस बना देता है डा। फेबिन, फेबिन ऐसा लगता है फेविकोल का कजन हो। फेबिन, फेबिन तुम्हारी इस कंपनी में क्या ग्रोथ हुई है मैं बताता हूँ। पहले तुम व्हाइट ब्लैक शर्ट्स को 1 2 1 2 करके पहनते थे, और अब व्हाइट ब्लैक और ग्रे को 1 2 3 करके पहनते हो। कांग्रेस, वेल डन, वेल डन, वेल डन। You wanna come to Enzo Gallery in the evening? It's gonna be fun. Enzo, हाँ, I love that guy. then come. यार आज फैमिली के साथ 10 बजे कॉल है। अरे we'll be done by then. वसुधा, वसुधा, पर्सनल क्राइसिस के बाद जो तुमने फिलहाल से पलटी लिया ना, दैट सूट्स यू, और डेस्टिनेशन मेक्स यू लुक हॉट। गले में समझना, मैं शादीशुदा आदमी और बहुत खुश हूँ, लेकिन डिवोर्स के बाद मेरी ये जॉब पे हाथ मत डाल लेना। डेफिनेटली सर। TT, but definitely best at Chatway. डेफिनेटली, डेफिनेटली नॉट, डेफिनेटली नॉट। Definitely. यार प्रदीप भैया is irritating with his messages. I am not going to meet him today. Please मेरे बारे में कुछ बहाना दे देना. Bye, मचा। Bye, मचा। Are you standing? No sir, शाहरुख। क्या तू ये बच्चों वाली ड्रिंक पी रहा है? हाँ? भैया, मेरे लिए बेरा ठीक है। I'm cool. कूल तो तू बहुत है। पूरा बेंगलुरु कूल है पैंचप। नहीं? कूल? सॉरी, तेरा नाम क्या था? रिंजिंग। रिंजिंग? रिंजिंग। रिंजिंग, हाँ। एक गलत इसको निन्नी आ रही है? या वो मेरे को जबरदस्ती लेके आ गया है। मैं कल इतने देर से सोया, 4 बजे सोया मैं रात को। 4 बजे? ओए होए, 4 बजे सोया। कौन थी भाई? कहाँ मिली? बोल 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 बोल। जी इंस्टा आईडी तो पता उसका। देखो कैसे भैया मैंने आपको बताया मैं इंस्टाग्राम पे नहीं हूँ। अरे यार अकेले यार आज रात यार स्लीप डेफिसिट कंप्लीट करना था यार। मैडम सुनिए, Finally. 4 बजे। पी। Fuck you. भाई जिंदगी बर्बाद है भाई। अगर जिंदगी में प्यार था वो सब बकवास लगता है, और ऊपर से अगर
ऊपर से सेक्स भी ना हो। भाई अखिल, तेरे भाभी का ना अफेयर चल रहा है। What the fuck? जूही भाभी? Really? किससे? गॉड से। दिन भर पूजा पाठ। आई एम इन अ थ्रीसम विद द गॉड। भाई शादी मत करियो, शादी मत करियो। शादी के पहले 6 बार सेक्स किया था मैंने। 7वीं बार बस होते होते रह गया था। और शादी के बाद भी उतनी ही बार किया होगा। कुछ बड़ा कांड करते हैं। भैया 6 पॉइंट्स ऑलरेडी पी चुके हैं, 2 और पी लेंगे, हो गया ना बड़ा कांड। 10 पॉइंट तो मैं सुबह मुंह में निकाल देता हूँ। 6 पॉइंट, ये तो 6 पॉइंट है। मशरूम, मैजिक मशरूम कहाँ से लाए? ऐसा हो जाएगा भाई मंगवा भाई। मैडम कम हियर। एंजॉय। प्रदीप भैया को मैजिक मशरूम चाहिए। थोड़ी सी। आपको पता है कहाँ मिल सकती? अरे तुम्हारे साथ चल तू चल। बेस्ट है बेंगलुरु पैंचो। Excuse me, sir. Sir, Akhil Rao and Kavanya Khattar. They are sitting there. Thank you, sir. कि मैं संभाल लूंगा, तू टेंशन मत ले। I'll handle the story. Stick to. What's going on, guys? I can explain. वो Are you drunk? प्रदीप भैया कहाँ हैं? बेस्ट है बेंगलुरु पैंचो। मशरूम कितना? 5,000. It's okay. Fuck, oh shit. अरे sorry. Akhil. सुन तो लो। God, you're drunk too. हो क्या रहा है? What the hell is wrong with you? तुम्हें क्या प्रॉब्लम है? या, आई एम ड्रंक। आपको भी प्रॉब्लम है? एज बोलो। फुल 18। लिसन ना। बस सब लोग पुलिस स्टेशन में खड़े। So what should I do? फोटो लेकर फेसबुक पे अपलोड करूं क्या? इंस्टाग्राम। Stop it, Kavanya. No more parties for you. You're grounded. come on, Vasu, stop being so tough on her. You're grounded too. Mira. Can't believe you guys. Get your things. Let's go. You said you will handle. I'm handling it. मैं संभाल लूंगा। अबे चल ना, क्या कर रहा है? अबे चल। Sorry sir, sorry. अगरबत्ती कहाँ थी तू? Joint?